महिलाओं के लिए किसानों के लिए लाडले किसान लाडले भाई सभी के लिए ये जो योजना है की और निश्चित रूप से हमने जो किया है उसको लोगों ने प्राथमिकता दी है और आशीर्वाद भी दिए और इसीलिए ये मैं सभी कार्यकर्ताओं को धन्यवाद देता हूँ महायुति के जिन्होंने मेहनत की और इस मुकाम तक लाया है ये ये भी मैं कहूँगा ढाई साल में केंद्र और राज्य सरकार ये डबल इंजन वाली सरकार चली है आदरणीय मोदी जी ने भी काफ़ी सपोर्ट किया है कितनी बार उन्होंने ये महाराष्ट्र का दौरा किया अमित भाई जी ने भी बहुत इसमें ध्यान दिया है हमारे सभी नड्डा जी हो कई लोग ये सभी केंद्रीय जो नेतागण हैं ने, उन्होंने भी महाराष्ट्र को बहुत प्राथमिकता दी है महाराष्ट्र एक बड़ा राज्य है और ये राज्य जो है ये देश में नंबर वन का राज्य है और इसलिए इसमें ये सत्ता लाना बल्कि लाना नहीं कि एक थम्पिंग मेजोरिटी से लाना ये बहुत बड़ी जीत है मैंने कहा था विधानसभा के सेशन में कि हमारे 200 से ज़्यादा सीटें आएगी वो आज खरा साबित हुआ है इसे भी इसका भी मुझे गर्व है कि ये जनता की आवाज़ है ये जनता की सरकार है और जनता की सरकार जनता के भले के लिए ये सरकार और, और हमारा सब सभी सभी वरिष्ठों के फोन आ गए अभिनंदन के फोन आ गए और मैं इतना ये भी कहूँगा कि एक हमारी टीम बनकर हमने काम किया मैं उप मुख्यमंत्री देवेंद्र जी उप मुख्यमंत्री अजीत दादा और हमारी पूरी टीम जो है एक ये महायुति की टीम ने काम किया और इसीलिए हमने जैसे ये पूरे सभी लोगों ने तय कर लिया कि ये सरकार जो है ये गरीबों की सरकार है और सभी लोगों को न्याय देने वाली सरकार है और टीम वर्क की तरह हम लड़े हैं और जीत गए तो शासन अपने दारी खूब लोकप्रिय फायदा लाडकी बहन योजना दारी ये जो का दोन योजना जहाँ ह्या खूप लोकप्रिय ठरल्या आणि त्यामध्ये मग लाडके भाऊ लाडके शेतकरी लाडके ज्येष्ठ सगळे आले सगळे एक इकोसिस्टीम बनवली आणि त्यामुळे जनतेने लाडके मुख्यमंत्र्यांना पाठिंबा लाडक्या भावाला लाडक्या भावाला खूप सहकार्य केले आशीर्वाद दिलेले आहेत आणि नक्की आमची जबाबदारी आता वाढलेली आहे आता हे सगळे आकडे आल्यानंतर सगळे नंबर अंतिम झाल्यानंतर आम्ही तीन पक्ष एकत्र बसू आणि जो निर्णय आहे तो जसा आम्ही समन्वयाने हा निर्णय घेतला तसा समन्वयाने निर्णय तोही होईल मत मुख्यमंत्री अरे मंत्री पद ऐसा मेने मी कहूंगा की पर पूरे आकडे आने दो उसके बाद हम तीनों पार्टी बैठेंगी वरिष्ठ हो जो भी होगा समन्वय होगा। होती बापापर्यंत भाषा गेली होती नेत्यांचे एकमेकांचे एक बाप काढले होते आज राजकारणात कळाले की एकनाथ शिंदे बाप आहेत आणि मी है। है। बाप मी कार्यकर्ता आहे एक सर्वसामान्य कार्यकर्ता आहे आणि बाप काढला त्यांना आता बाप दाखवला लोकांनी त्यामुळे आता जाऊ दे त्याच्यामध्ये मला काही जायचं नाही <laughs>

संध्याकाळी रात्री हो बोलवली आहे आपल्या नेते मंडळी लँडस्लाईन विक्री झाली आता आम्ही सांगितलं ना की आता सगळे आकडे आल्यावर तुम्हाला लवकरच कळू आम्ही पण तुम्ही विरोधकांना काही सल्ला देऊ इच्छित